आपने कभी किसी व्यक्ति की जुबान से पैसों का पेड़ या पैसों की बारिश जैसे सामान्य शब्द या सेंटेंस कभी ना कभी तो सुना ही होगा। लेकिन शायद ही आपको पता होगा कि ब्रह्मांड में कुछ जगह ऐसे भी हैं जहां पैसों की बारिश या पैसों का पेड़ तो छोड़िए, हीरे मतलब डायमंड्स की बारिश होने लगती है। शनि और बृहस्पति ऐसे दो ग्रह हैं जहां के वातावरण में बड़ी मात्रा में कार्बन पाई जाती है। मौसम में बदलाव की वजह से उस वातावरण में उपस्थित कार्बन पर जब बिजली गिरती है तो वह हार्ड होकर एकदम ग्रेफाइट बन जाता है और नीचे गिरने लगता है, और वहां की एटमॉस्फेरिक प्रेशर उसे तब तक हार्ड बनाता जाता है जब तक कि वह डायमंड ना बन जाए, और इस तरह से होने लगती है डायमंड्स की बारिश।